विश्वास नहीं करोगे गाइस, मतलब ये जैसे समझ लो हाईवे ऐसे ट्रक आ रही है, ये ट्रक आ रही है, वहाँ से दो ट्रक ऐसे आ रही थी पूरा। अब बीच में ही कैमरा मुझे दिख गया था, मैं बाइक को जब साइड पे लगाया फिर गया बीच में, मतलब दौड़ते दौड़ते वो ट्रक के बीच में, मतलब मैं जा करके ना, मतलब इतना, मतलब मेरे को कुछ समझ नहीं आया कि मैं क्या करूँ नहीं करूँ। मतलब ट्रक के बीच में जाके उसको हाथ दिखा रहा हूँ, यार रुक जाओ मेरा कैमरा पड़ा है। तो वो ट्रक वाला मतलब एकदम क्लोज आते गया, उसके बाद सडन मैंने अपना आँख बंद कर लिया, मुझे लगा कि ये लोग मुझे मार दिया, मतलब एकदम ऐसा मेरे को फील आ गया था। तो मैंने सडन अपना आँख पूरा बंद कर लिया, पूरा डर गया था मैं। एंड देखा बगल से दोनों ट्रक चला गया एंड मुझे बहुत तेज का एक हवा लगा। उसके बाद मैं जा करके मतलब सडन कैमरा को उठाया, मतलब पूरा नीचे पड़ा हुआ था एंड उसके ऊपर 2-3 गाड़ी वाड़ी चढ़ चुका था।